जब मुसीबत आती है तो बता कर नहीं आती। जब बंदा बीवी से मार खा के बाहर जाए तो फिर आगे इस तरह के कारनामे होते हैं। जब आपकी गाड़ी आपका हमसाया ले जाता है तो फिर कुछ इस तरह हाल होता है। तेरा दोस्तों, सच सच बताना, क्या आपका कभी ऐसा एक्सीडेंट हुआ है? दोस्तों, जब आप रोड पर किसी चीज को देख रहे हो तो अचानक इस तरह सीन बन जाए तो मजा आता है।